क्या है जेठ जी, क्या कह रहे हैं? अरे बहू आ जा, रनिंग करेंगे, रनिंग चल। मुझे ना करनी, मैं ऐसे स्वस्थ हूँ। अरे मोटी ढोल बन जाएगी, आ जा, पकड़ मुझे। पागल हो गए क्या सुबह सुबह? ये दे ग्रीन टी बना कर रखिए बहू, अभी आया, एक चक्कर वाला आलू जरा। ये घुटनों में से खटखट की आवाज आ रही बहू, एक चम्मच घी बढ़ा दे मेरा, फिर एक चक्कर और फालतू मारूंगा। चक्कर फालतू मार कर क्या लंगड़ों की रेस में जीतोगे? एक्सपायरी डेट नजदीक आ गई तुम्हारी। अब जल्दी से भगवान की भक्ति में लीन हो जाओ, नहीं तो घी तो भगवान लगाओ खड़ा लोहे के डंडे पर। बताओ, मर कभी लठी बजना क्या ससुरा, तो मैं मरी ना रे, हट।